रामचंद्र भगवान की जय। श्री रामायण मैया की जय। सुनि सुत बचन स्नेह मय, कपट नीट भरि नैन। भरत श्रवण मन शोल सम, पाप निबोले बैन लखन। सिया रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। पुत्र के स्नेहमय वचन सुनकर नेत्रों में कपट का जल भरकर पावनी कैकेयी भरत के कानों में और मन में शूल के समान चुभने वाले वचन बोली। तात बात में सकल सवारे, भय मथुरा सहाय विचारे। कछुक काज विधि बीच बिरायो, मोपति सुरपति पुर पगुधायो। हे तात, मैंने सारी बात बना ली थी। बेचारी मंथरा सहायक हुई, पर विचारने विधाता ने बीच में जरा सा काम बिगाड़ दिया। वह यह कि राजा देवलोक को पधार गए। सुनत भरत भय बेवस निषादा, जनु सह मेउ कर के हरिनादा। तात तात हा तात पुकारे, परे भूतल व्याकुल भयो भारी। भरत यह सुनते ही निषाद के मारे बेबस बेहाल हो गए, मानो सह की गर्जना सुनकर हाथी सहम गया हो। वे तात तात हा तात पुकारते हुए अत्यंत व्याकुल होकर जमीन पर गिर पड़े। चलत न देखत पायो तो ही, तात न राम सौंप्यहु मोरी। बहुर धीर धरि उठे सवारी, कछु पित मरम हेतु महतारी। और विलाप करने लगे कि हे तात, मैं आपको स्वर्ग के लिए चलते समय देख भी ना सका। हाय, आप मुझे श्री राम जी को सौंप भी नहीं गए। फिर धीरज धरकर वे संभल कर उठे और बोले, माता, पिता के मरने का कारण तो बताओ। सुन सुत बचन कहत कैकेयी, मरम पाछु तन मातहु दही। आद तुते सब अपनहु करनी, कुटिल कठोर मुदित मनुबरनी। पुत्र का वचन सुनकर कैकेयी कहने लगी, मानो मर्म स्थान को पाकर चाकू से चौंककर उससे जहर भर रही हो। कुटिल और कठोर कैकेयी ने अपनी सब करनी शुरू से आखिरी तक बड़े प्रसन्न मन से सुना दी। भरत है बैसरेउ पिता मरम, सुनत राम बन गोनु। हेतु अपने उपजहि जियो, थकत रहे धर्मोनु लखन। सिया रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। श्री रामचंद्र जी का बन जाना सुनकर भरत जी को पिता का मरना भूल गए और हृदय में इस सारे अनर्थ का कारण अपने को ही जानकर वे मौन होकर स्तब्ध रह गए, अर्थात उनकी बोली बंद हो गई और वे शन्न रह गए। बिकल बिलोक सुतह समुझावे, मनहु जरे पर लोनु लगावही। तात राहो नाहि सोचो जोगु,
बिड़ह सुकृत जस के न हो भोगू। पुत्र को व्याकुल देख कर कैकई समझाने लगी, मानो जले पर नमक लगा रही हो। यह बोली, हे तात, राजा सोच करने योग्य नहीं है। उन्होंने पुण्य और यश कमाकर उसका पर्याप्त भोग किया है। जीवत सकल जन्म फल पाए, अंत अमर पति सदन सिधाए। अस अनुमति सोच पर हर हो, सहत समाज राजपुर कर हो। जीवन काल में ही उन्होंने जन्म होने के जीवन काल में ही उन्होंने जन्म लेने के संपूर्ण फल पा लिए और अंत में वे इंद्रलोक चले गए। ऐसा विचार कर सोच छोड़ दो और समाज सहित नगर का राज्य करो। सुन सुठी सहमऊ राजकुमारो, पाके छत जनु लगा अंगारो। धीरज धरे भरे लयो पासा, पापनि शवह भांति कुल नाशा। राजकुमार भरत जी यह सुनकर बहुत ही सहम गए, मानो पके घाव पर अंगार छूप गया हो। उन्होंने धीरज धरकर बड़ी लंबी सांस लेते हुए कहा, पापनी, तूने सभी तरह से कुल का नाश कर दिया है। जो पे कुरुचि रही अति तोही, जनमत काहे न मारे मोही। पेड़ काटते पालहु सींचा, मीन जियत निति बार उलीचा। हाय, यदि तेरी ऐसी ही अत्यंत बुरी रुचि दुष्ट इच्छा थी तो तूने जन्मते ही मुझे मार क्यों नहीं डाला। तूने पेड़ को काटकर पत्ते को खींचा है और मछली के जीने के लिए पानी को उलीच डाला है, अर्थात मेरा हित करने पाकर उल्टा तूने मेरा अहित कर डाला है। हंस बसो दशरथ जनको, राम लखन के भाई। जननी तू जननी भई, विधि सन कछु न बसाई। लखन सिया रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। श्री राम। मुझे सूर्यवंश सा वंश दशरथ जी से सरीखे पिता और लखन से भाई मिले, पर हे जननी, मुझे जन्म देने वाली माता तू हुई। क्या क्या किया जाए, विधाता से कुछ भी बचा नहीं है। बोलो श्री रामचंद्र भगवान की जय, श्री रामायण मैया की जय, सत्य सनातन धर्म की जय, गौ माता की जय, अपने अपने माता पिता की जय। बोलो रामायण मैया की जय, हनुमान जी